हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो भाई कैसे उम्मीद करो सब बढ़िया होंगे। भाई टाइम देख सकते हो, अब इस टाइम हो रहा है 7:30 हो रहे हैं। एंड भाई मैंने मंगा लिया है की 7 कॉम्बो, देख सकते हो। भाई आज जल्दी जल्दी ब्लॉग कर रहा हूँ एंड देख सकते हो। तो भाई अभी इसके आ जाए अनबॉक्सिंग वीडियो। तो भाई फटाफट से कैमरे सेटअप करते हैं, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। और भाई ये है कंप्यूटर के लिए, आज मैं इसको फ़ोन में चला के दिखाऊंगी, ठीक है। फटाफट से भाई कैमरे सेटअप कर देते हैं। तो भाई 1 सेकेंड, ओनली 1 सेकेंड, देख सकते हो भाई। और यार ये ऊपर कैमरा हो रहा है, तो भाई इसको छोड़ देते हैं नीचे। तो भाई देख सकते हो इधर हो चुका है माउंट, एंड भाई माउंट ही नहीं हो रहा भाई। अब भाई मैं बताओ क्या करूं, मर जाऊँ, वो वाला ब्लॉग है ना। तो भाई इसको टच से फ़ोन को हाथ में लेकर करना पड़ेगा, कैमरा सेटअप नहीं हो रहा, देख सकते हो। अब इसको इधर से खोलते हैं, इधर से खोल दिया है, इधर से इसको खोलते हैं। एंड भाई देख सकते हो, ओ भाई साहब कीबोर्ड तो जहर लग रहा है, देख सकते हो। और भाई मेरे पास है ये सबसे बड़ी चीज़ है भाई, 50 की है ये, किसी भी दुकान पर मिल जाएगी। ओ USB to Type C OTG केबल, इसका नाम केबल है OTG। तो भाई अगर आप जैसे कि ये मंगवा रहे हो तो उसके साथ ना, मतलब ये उसके साथ ये नहीं मिलती, आपको ये अलग से खरीदनी पड़ेगी। कोई मोबाइल शॉप पर आराम से मिल जाएगी 50 to 60 रुपीज़ में, मेरे को तो 50 की मिली है। एंड भाई ये देख सकते हो ये सेल है, क्योंकि इसके मैंने क्या कहते हैं यूज़र मैनुअल तो नहीं पढ़ी, लेकिन मैंने इसको देख लिया था। तो पहले सेल मैंने ऑलरेडी ला के रखे थे। एंड फटाफट से इसको रखते साइड में। भाई साहब कीबोर्ड तो जहर है यार, देख सकते हो। अब भाई इसको फटाफट से अनबॉक्स कर देता हूँ। ओ भाई साहब कीबोर्ड तो बढ़िया, देख सकते हैं। रजिस्टर कार्ड भी मिला है वारंटी रजिस्टर कराने के लिए। तो भाई पहले कीबोर्ड को फटाफट से खोल के देखते हैं। एंड भाई ये वो वाले कीबोर्ड की तरह नहीं है कि पहले इसके अंदर वो ऊट पटांग चीज़ें करनी पड़ेंगी, मतलब इधर से उधर माउंट करना पड़ेगा, ये करनी पड़ रही थी। भाई देख सकते हो सेटिस्फाइड है, आवाज़ है भाई। भाई ये है, और फटाफट से इसको खोल देते हैं। वो पन्नी तो कहाँ उड़ के भग गई। अब इसको फटाफट से खोल देता हूँ, देख सकते हो। नो सर, ये इलेक्ट्रॉनिक का है यार, देखो भाई ये घर टेढ़ा है, फिर कितना क्या पकड़ा। अब गाइस रुक गया, अब फटाफट से इसको खोल के दिखा देते हैं। हाँ गाइस निकल चुका है, ये देख सकते हो क्या लिखा है, वर्किंग वायरलेस ओके। एंड भाई इसको धरती पे नहीं रखना है, इसको इसके ऊपर ही वर्क चला के देखिए, आवाज़ है देखो। और भाई ये DPI बटन है, छोटा सा ना DPI है, देख सकते हो। और भाई अब आप पूछ रहे हो ये कितने का है, वो तो मेरे को भी नहीं पता कितने का है भाई, मैं भूल चुका हूँ। एंड भाई मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि कितने का है और कैसे है, ठीक है। और भाई अब फटाफट से इसके पीछे सेल डालेंगे। हाँ भाई देखो पहली बार में किसी को भी समझ नहीं आएगा क्या चीज़ है। और भाई पहले तो सेल डाल देते हैं, इसका दिखाएंगे क्या चीज़ है। मेरे को पता चल गया क्योंकि मैंने इसको देख लिया था, इसके फटाफट से सेल देखो भाई चल गया है। और भाई इधर ऑन ऑफ का बटन है, कहाँ गया ये छोटा सा, देख रहे हो ना, ये रहा छोटा सा ऑन ऑफ का, इसको ऑफ कर देते हैं। ले ऑफ हो गया। फटाफट से इसका सेल अंदर दबा देते हैं। एंड भाई इसको फटाफट से निकालना पड़ेगा, उसको निकालने के बाद में निकाल दूँ। अगर इसमें डिब्बे पर हो गया कैमरा माउंट तो अच्छी बात है, तो बात है नहीं हो रहा माउंट, छोड़ो, हमें माउंट की कोई ज़रूरत नहीं है। एंड भाई देख सकते हो ये है, और इसके पीछे भी सेल डालेंगे जो कि मैंने डाली नहीं है भाई। पहले तो डेली डलाई ना मिल जाए भाई, एक तो ऑनलाइन चीज़ें मिल जाए दिक्कत है, कोई भी सी डेली डलाई नहीं मिलते हैं। और फटाफट से इसके अंदर ही डाल दिया है, एंड इसको क्लोज कर देता हूँ। क्लोज के लिए थोड़ा सा टाइम लग सकता है, की तो नहीं टूटी ना भाई, ऐसी वैसी क्वालिटी नहीं है। ये एंटर का बटन, एंटर, भाई ये है ऐसे कुछ, देख सकते हो ये है।
तो भाई ये स्पेशली मैंने कीबोर्ड सीखने के लिए और गेमिंग के लिए मंगाया। अगर भाई आप जैसे कि ओसिनी ज़ोन 2 खेलते हो या फ्री फायर खेलते हो तो फ्री फायर में ये रखना भागने के लिए, ये रखना रिलोड के लिए, और ये जो जेड है ना इसको रखना आप उसके लिए। तो भाई की मतलब क्या कहते हैं, बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी जिसपे उसमें बताइए की वैपिंग कैसे करें, ठीक है। तो ठीक है, अरे फ़ोन के लिए ये पहली बात तो पीसी के लिए है, क्योंकि छोटी सी बटन देख रहे हो ना, ये चीज़ ये सबसे काम की है। अब फटाफट से मेरे को इसको निकालना पड़ेगा, उसके लिए मेरे को बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। देख लो भाई मेरे पास टूल पड़ा है, ये रहा टूल, ठीक है। फटाफट से खोल के दिखा देते हैं। तो गाइस जिसने ओसिनी ज़ोन 2 में ये सुना है ना तो भाई वही जान सकते क्या है। जैसे ही हमारी खून कम होता है तो आवाज़ निकलने लगती है। देख सकते हो इतना सा है, इसके अंदर ही काला काला है, देख सकते हो इतनी सी चीज़ें एकदम। और भाई इसमें लिखा है की 7 बैच नंबर 1124, ठीक है, ऐसी कुछ की है। इसको मेरा एक टूल है, अब मेरे को इस टूल के अंदर ही इसको लगाना पड़ेगा पीछे से, देख सकते हो भाई ऐसे लगेगा, ठीक है। अब इस और फिर ये टाइप सी है, तो ये मतलब फ़ोन में भी अब काम कर सकता है। और भाई अगर आप ना एक बार अच्छे से देख के ले आना कि उसकी ना ये जो चीज़ है ना, अगर ये आपकी ख़राब निकली तो भाई 50 रुपये वेस्टेड है। एंड भाई और अगर आपके आसपास कोई दुकान नहीं है तो भाई आपको दूर जाके लाने पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको फ़ोन के अंदर चलाना है और आपके पास अगर कंप्यूटर है या लैपटॉप है तो उसके लिए ये उसके अंदर ईजिली ये डल जाएगा। एंड भाई देख सकते हो इधर लाइट भी है, अब मैं दिखाता हूँ कैसे कीबोर्ड है, देख सकते हो इधर ना, इधर हाँ इधर लाइट है, देख सकते हो राइट साइड डाल दी है, अब ये ऑन हो जाएगा, देख सकते हो भाई टाइपिंग तो बढ़िया हो रही है। अब मैं फटाफट से भाई कल जो है मैं कल इसकी वो डालूँगा वीडियो, 1-2 मिनट की होगी, कैसे चल रहा है, कैसे वर्क कर रहा है, कैसे कौन सा गेम चल रहा है, ठीक है। एंड भाई इसको फटाफट से इसके अंदर लगा देता हूँ, तो भाई लग चुका है, ठीक है गाइस। और भाई बाहर बच्चे खेल रहे हैं तो इसलिए देख सकते हो लाइट लाल लाल देखना ये तेज हो जाएगी, देखो भाई डीपी है। एंड भाई कैमरे के अंदर अच्छे से चमकता नहीं है, क्योंकि दिक्कत यही है ना, कैमरे के अंदर चमकता है नहीं। अब भाई फटाफट से मैं इसको कल मिलता हूँ किसी नए वीडियो में, नए टॉपिक के साथ तो नहीं मिलूँगा, इस टॉपिक के साथ मिलूँगा। एंड भाई आज के सिर्फ इतना ही, मैं दोबारा से दिखाता हूँ क्या क्या है। एक ये टाइप सी 2, भाई दोबारा सुन लो इसका नाम, USB 2 टाइप सी केबल, ओके, मतलब केबल नहीं है, आप केबल कह सकते हो या OTG केबल कह सकते हो, वो आपकी इच्छा है, देख सकते हो टाइप सी का ये है। और ये एक बार ना अगर आपके पास फ़ोन है तो आप ये तो फ़ोन लेके जाओ, पहले बात तो टाइप सी तो आपके फ़ोन में होगा, किसी के फ़ोन में टाइप होता है, टाइप बी है ना, टाइप बी आई गेस नहीं आता, ये पता नहीं आता होगा। तो भाई अगर आपके फ़ोन में टाइप सी है तो दोबारा सुन लो, USB 2 टाइप सी केबल या OTG केबल कह सकते हो। एंड शॉर्ट फॉर्म में तो भाई कह देना कि USB 2 टाइप सी केबल या OTG केबल कह देना भाई, ठीक है, अगर वो अच्छे से समझ में नहीं आता तो, ठीक है। देख सकते हो पीछे देख लो ऐसा है भाई, और आगे से ये। और भाई मैं ये बता रहा था कि इसके अंदर ना बहुत सारे कलर आते हैं, एक आता है ब्लू पिंक, तो भाई मैंने लिया है ब्लू सिल्वर, मतलब इसको सिल्वर कहते हैं, हाँ सिल्वर है ना, ये प्रॉपर वाइट नहीं है, वाइट या सिल्वर का कॉम्बो होगा ऐसी कुछ। ये देख सकते हो कहाँ गिर गया, ये या तो सिल्वर है या फिर वाइट है। तो इसके अंदर आता है ब्लू, और जैसे ये वाला ब्लू है ना, ये वाला ब्लू, और एक आता है पिंक। तो भाई वो आपकी इच्छा है, आपको कौन सा कलर फेवरेट है वो ले सकते हो। मेरा तो वाइट था, मैंने ये वाइट ले लिया है, वाइट और ब्लैक एंड मेरा फेवरेट कलर, भाई मैंने ये वाला लिया है। एंड भाई आज की वीडियो में ज़्यादा लंबी करते हुए सिर्फ इतना ही, मिलता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, उसके लिए बाय बाय। टॉपिक तो भाई नया होगा ही नहीं, टॉपिक होगा बस अंतर ही होगा कि मैं चला के दिखा दूँगा कैसे चल रहा है, ठीक है भाई। और भाई एक सेकंड, इसके अंदर एक चीज़ हो रही है, वो फाइव फ़ोन से कनेक्टेड की बात बनती है, तो मैं एक बार कनेक्टेड करके देखता हूँ कहीं हो जाए, ठीक है। अब इसको से पहले तो मेरे को कैमरा दोबारा ऑन करना पड़ेगा,
भाई लेकिन अगर हो सका तो मैं इसकी लाइट जला के दिखा दूँगा, अगर हो सका तो। भाई देखो सिल्वर या वाइट पता नहीं, मेरे को इतनी अच्छे से समझ नहीं आ रहा है। अब इसको फटाफट से लगा देता हूँ। तो भाई उसके लिए थोड़ा ये देखो कीबोर्ड कैसा है कैसा नहीं है। और भाई हमें से याद रखना इस साइड से लगाना, क्योंकि इस साइड से ज़्यादा डैमेज नहीं पड़ता है पार्ट को। भाई लग गया है और हाई गैस चल गया है। भाई देखो लाइट जलानी है ना, कैप लॉक दबाया, लाइट जल गई। कैप लॉक अगर आपकी लाइट तभी भी नहीं जल रही है, सिंपल A+1 दबा दो। ए कैप लॉक करके A1, लाइट इजीली जल जाएगी। देख सकता हूँ मेरे वाले में, तो देख सकते हो, देख लाल लाल लाइट दिखा रही है। तो भाई आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलता हूँ नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। भाई 11 मिनट की वीडियो हो चुकी है। तो भाई ठीक है, बाय बाय गाइस, ठीक है।